फ्रेंड्स, माय नेम इज स्वाति। मैं PMKVY के द्वारा चला जा रहे नवनिर्माण स्कूल टू उम्मी कला मुरादाबाद F10 सेकेंड बैच में लोग हूँ और आज आपको मैं मदरबोर्ड में रैम कैसे इंस्टॉल करते हैं उसके बारे में बताऊंगी। ये हमारा मदरबोर्ड है, इस पे कुछ कंपोनेंट्स है, बट हम आज आपको रैम इंस्टॉल करना बताएंगे। ये हमारे रैम के स्लॉट दिए हुए हैं, इसमें हम रैम सेट करते हैं। ये हमारी रैम है, रैंडम एक्सेस मेमोरी DDR1 रैम है। इसको हम स्लॉट में रखेंगे और इस तरीके से प्रेस करेंगे। देखिए हमारी रैम लग के तैयार हो चुकी है और हम इसकी डबल स्पीड बढ़ाने के लिए और दूसरी रैम भी लगा सकते हैं। ये भी हमारी रैंडम एक्सेस मेमोरी DDR1 रैम है। इसको भी हम स्लॉट में रखेंगे और हल्का सा प्रेस करेंगे। देखिए ये हमारी रैम लग के तैयार हो चुकी है। आई होप आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज़ शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और मैं माननीय प्रधानमंत्री जी की बहुत आभारी हूँ जो मुझे यहाँ पार्टिसिपेट करने का मौका मिला है। मैं उनको धन्यवाद करना चाहूँगी। थैंक यू।